تعاشروا بالأقارب وتعاملوا بالأجانب. شریعت اسلام کا ایک رابطہ ہے, تعلیم ہے کہ آدمی جب رشتہ داروں کے ساتھ سلوک کرے تو بہترین سلوک کرے, اور کسی کے ساتھ بھی معاشرت اختیار کرے تو بہت اچھی اختیار کرے. رشتہ داروں کے ساتھ جس طرح اس نے اخلاق سے پیش آتا ہے, اوروں کے ساتھ بھی اسی طرح اس نے اخلاق سے پیش آیا. لیکن جب کسی کے ساتھ معاملہ کرے, لین دین کرے, تو اجنبیوں کی طرح معاملہ کرے. بات یہ چل رہی تھی کہ لوگوں میں آپس میں محبت, اتحاد, اتفاق کس طرح قائم ہو سکتا ہے, اس کا ایک طریقہ ہی بتایا, اپنا ہو یا پرایا, جان پہچان والا ہو یا جان پہچان والا نہ ہو, رشتہ دار ہو یا رشتہ دار نہ ہو, مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, ہر ایک کے ساتھ اس نے اخلاق کا معاملہ کیا جائے. لیکن جب ان کے ساتھ معاملہ کریں لین دین کا, تو لین دین کرتے ہوئے چاہے اپنا حقیقی بھائی ہو, چاہے اپنا چچا زاد, مامو زاد, پھوپھی زاد, خالہ زاد بھائی ہو, اس طرح اجنبیوں سے معاملہ کرتے ہیں اس طرح معاملہ کرو. کیا مطلب؟ آپس میں معاملہ کی صفائی رکھو. بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آپس میں محبت ہے تو بہت ہے, لیکن معاملہ کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے, لین دین کے معاملے میں معاملہ صاف نہ ہونے کی وجہ سے وہ ساری محبتیں ایک دم ختم ہو جاتی ہیں. مثال کے طور پر گھر میں والد صاحب ہیں, والد صاحب کا ایک بہت بڑا کارخانہ, ایک فیکٹری, ایک دکان ہے. اس دکان میں اسی والد کا بیٹا کام کر رہا ہے, ایک بیٹا کام کر رہا ہے, ایک سے زائد بیٹے کام کر رہے ہیں. اب بیٹے کے باپ کے ساتھ کام کرنے کی تین شکلیں ہیں, یا تو بیٹا باپ کے ساتھ مال میں پارٹنر اور شرکت کے ساتھ کام کرتا ہے, کچھ مال باپ کا ہے, کچھ مال بیٹے کا ہے, یا تو یہ ہوتا ہے کہ پارٹنر نہیں ہے بلکہ بیٹے کی حیثیت ایک ملازم کی ہے. جیسے آدمی اپنی دکان پر کسی کو ملازم رکھتا ہے, اسی طرح باپ نے دیکھا کہ ہمارے بیٹے ہی کو فائدہ پہنچے, اس کو ملازم رکھ دیا. عام دکانوں میں دوسرے نوکر چاکر کو اگر ماہانہ 10,000 روپیہ دیا جاتا ہے تو بیٹا ہے اس کو 15,000 روپیہ دیتا ہے, تنخواہ پر رکھا ہے. تیسری شکل یہ ہے کہ بیٹا باپ کی مدد کرتا ہے. اب یہ تین الگ الگ معاملے ہوئے, پارٹنر اور شرکت ہے, ملازم ہے, یا تعاون کرتا ہے, مدد کرتا ہے. ایسے وقت میں معاملہ کی صفائی ہونی چاہیے, چاہے باپ بیٹا ہو تب بھی, چاہے دو بھائی ہو تب بھی, چاہے مامو زاد, چچا زاد, خالہ زاد بھائی ہو تب بھی, چاہے چچا اور بھتیجا ہو, مامو اور بھانجا ہو تب بھی. کیونکہ ہمارا یہ جو کام ہے یہ کام پارٹنرشپ کا ہے, یہ کام ملازمت اور نوکر کا ہے, یا یہ کام تعاون کا ہے, یہ معاملے کی صفائی ہونی چاہیے. بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے باپ نے دکان چلائی, کارخانہ لگایا, اور بیٹے بھی کام کرنے لگا, اور بیٹا بھی خوب کام کرتا ہے, لیکن معاملات کی صفائی نہیں ہے. باپ کو ضرورت پڑتی ہے, باپ اپنے پر خرچ کرتا ہے, بیٹے کو ضرورت پڑتی ہے, بیٹے اپنے پر خرچ کرتا ہے, کوئی حساب کتاب نہیں ہے. پھر بعد میں جب یہ کہا جاتا ہے باپ سے کہ حساب کتاب صاف رکھو, معاملہ صاف رکھو, یا بیٹے سے کہا جاتا ہے, تو کہا جاتا ہے باپ بیٹوں میں کوئی حساب ہوتا ہے, بھائی بھائی میں کوئی حساب ہوتا ہے, کہنے کو تو یہ کہہ دیا جاتا ہے. آگے معاملہ بڑھتا رہتا ہے, آج ایک بھائی باپ کے ساتھ تھا, کل دوسرا بھائی ہوا, پرسوں تیسرا بھائی ہوا, پھر ان بھائیوں کی شادی ہوئی, ان کی عورتیں آئی, ان کے بچے ہوئے, اب ہر ایک اس میں سے خرچ کر رہا ہے.
लेकिन मामला की सफाई नहीं है कि इन बेटों की इस कारखाने में इस दुकान में हैसियत क्या है। बाप का इंतकाल होता है, बाप के इंतकाल के बाद अगर कोई कहता है कि मामला की सफाई करो, मीरास को तकसीम करो, तो बाद मरतबा ताना दिया जाता है कि अभी तो मरने वाले का कफन भी गीला नहीं हुआ, और इससे पहले तकसीम की बात, मीरास की बात बड़ी ऐब की बात है, शर्म की बात है। हालांकि मीरास को जल्दी तकसीम न करना और मामला की सफाई न करना ये ऐब है, मीरास की तकसीम कर देना, मामले को साफ कर देना ये ऐब नहीं है। इसीलिए मामला चलता रहता है। फिर इसके बाद महीने, दो महीने, छह महीने के बाद तकसीम का मसला उठता है, पहले से कोई सफाई नहीं। बाप कहता है मेरी हैसियत तो पार्टनर की थी, दूसरा कहता है मेरी हैसियत मुलाजिम की थी, तीसरा कहता है कि मेरा भी इसमें मान लगा है, मेहनत लगी है और सफाई कुछ नहीं। अब लड़ाई शुरू होती है, ये कहता है मैंने इतने पैसे लगाए ज्यादा मेरा इतना है, ये कहता है मैंने इतना वक्त दिया है इतनी मेहनत की है मेरा इतना है, ये कहता है सबसे पहले बाप के साथ कारोबार में मैं शरीक हुआ था मेरा इतना है। ये है लड़ाई की बुनियाद। लिहाजा अगर मामला पहले से साफ हो कि भाई बाप की दुकान है, बाप का कारखाना है, बड़े भाई ने काम शुरू किया तो ताऊ के तौर पर किया है, तो इसमें इस दुकान के माल में, इस दुकान की मिल्कियत में भाई का कोई हिस्सा नहीं है, जो हिस्सा आम बेटों का है वो इस बेटे का है। और अगर मुलाजिम रहा है तो तनख्वाह का हिस्सेदार है, बाकी और किसी चीज का हिस्सेदार नहीं है। और अगर बाकायदा मामले की सफाई है कि भाई इतना पैसा बाप का है, इतना पैसा मेरा है और हम शिद्दत में काम करते हैं, तो फिर जितना पैसा है इतना फीसद बेटा हिस्सेदार है और जितना बाप का है उसका बाप हिस्सेदार है मालिक। ये मामला की सफाई न होने की वजह से आपस में गड़बड़ियां होती है, लड़ाई होती है। कभी ऐसा होता है, एक मकान है, पुराना मकान था, बाप ने उसको तोड़ दिया और नया मकान बना रहा है। एक बेटा इंग्लैंड में है, एक अफ्रीका में, एक कनाडा में। इंग्लैंड वाले ने कुछ पैसे भेजे, कनाडा वाले ने भी कुछ पैसे भेजे, अफ्रीका वाले ने भी कुछ पैसे भेजे, और यहाँ जो कमाई कर रहा था उसने भी कुछ पैसे दिए, लेकिन देते हुए कोई मामला की सफाई नहीं है कि हमारे वालिद साहब मकान बना रहे हैं, हम उनका ताउन कर रहे हैं, इसलिए हमने भेजा है, या हमारे वालिद साहब को हम कर्ज दे रहे हैं, या हमारे वालिद साहब के साथ मकान में हम पार्टनर और शिरकत कर रहे हैं, ऐसी कोई सफाई नहीं। मकान तैयार हो गया, चंद महीनों के बाद, चंद सालों के बाद बाप का इंतकाल हो गया। अब अफ्रीका वाला कहता है मैंने इतने भेजे हैं, इंग्लैंड वाला कहता है मैंने इतने भेजे हैं, अमेरिका वाला कहता है मैंने इतने भेजे हैं, अपने बस्ती वाला कहता है मैंने इतने दिए, किसी को कोई सफाई नहीं। जब सफाई नहीं है तो मामला मुफ्ती साहब के पास जाता है, मुफ्ती साहब कहते हैं कुछ सफाई है, काम कुछ नहीं। कहा कि अगर मामला की सफाई नहीं है तो इस घर के असल मालिक बाप है, बाकी सब मौलादा अपने अपने हिस्से के एतबार से शरीक है, जिसने कुछ दिया है वो बाप का ताउन है, बाप की मदद है, वरना कोई पार्टनर भी नहीं है और इसी तरह किसी का कर्ज भी नहीं है। लेकिन होता क्या है, बाप को तो दिया बगैर कुछ कहे, ये कहा कि मैं कर्ज दे रहा हूँ, ये कहा कि मैं शिद्दत कर रहा हूँ, बाप है बाप को दिया, और बाप के बनने के बाद मैंने इतना दिया है, मैं इसका पार्टनर हूँ, मैंने इतना दिया था, कर्ज दिया था, लेकिन बाप की वजह से शर्म के मारे में नहीं बोल सका, ये सब नहीं चलेगा। इसलिए चाहे मामला भाई भाई का हो, चाहे मामला बाप बाप का हो, चाहे मामला औलाद का हो, चाहे चचा भतीजे का हो, मामले की सफाई बेइंतहा जरूरी है। अजनबी के साथ लेन देन में जो मामला होता है, इसी यही मामला आपस में ताल्लुकात और रिश्तेदारों के साथ भी होना चाहिए। यही मामला न होने की वजह से बाप की मौजूदगी में, भाई भाइयों में, भाई बहनों में जो मोहब्बतें थी, जब बाप का इंतकाल होता है और मीरास की तकसीम का मसला उठता है, तो आपस में इतनी बड़ी दुश्मनी होती है, ये जो भाई बहन एक के बगैर खाते नहीं थे, अब एक दूसरे की शक्ल देखने के लिए तैयार नहीं।
बल्कि मौका आए तो अपने भाई का और अपने बहन का खून बहाने के लिए तैयार है, ये आ रहा है। अब हर एक पर निजाम है कि इसने इतना खा लिया है, इसने इसे ऐसा किया है, इसने ऐसा किया है, ये आ रहा है। क्यों? ये मामला की सफाई न होने की वजह से। इसीलिए शरीयत इस्लाम ने तालीम दी है कि जब कोई मामला करे तो चाहे बाप के साथ करे, चाहे बेटी के साथ करे, पहले साफ तौर पर मामले में सफाई हो कि भाई ये पार्टनर में काम कर रहे हैं, ये मुलाजमत में काम कर रहे हैं, ये काम कर रहे हैं साफ। मकान है तो मकान में भी बाप है, बाप मकान बना रहे हैं, हम काम कर रहे हैं, या हम कर्ज दे रहे हैं, या हम शिरकत कर रहे हैं, इस तरह सफाई। अगर किसी चीज की सफाई नहीं तो शरीयत फैसला करेगी कि ये बाप का हिस्सा मालिक है, बाकी बच्चों का कोई पार्टनर वाला हिस्सा इसमें नहीं। इसी तरह एक मामला ये आता है जब घर में किसी बड़े का इंतकाल होता है, मसलन बाप का इंतकाल हो गया, माँ भी हयात है, भाई भी हयात है, बहने भी हयात है। अब अगर कोई आदमी कह रहा है कि देखो अब जो माल है वो माल वरसा का हो गया, लिहाजा इस वरसा के माल की जल्दी तकसीम होनी चाहिए, तो बड़ा भाई गुस्से होता है, शर्मनिया की अभी बाप को इंतकाल हुए 2 दिन नहीं हुए हैं, अभी नमाजा जनाजा पड़े हुए चंद घंटे नहीं गुजरे हुए हैं, अभी कभी दफन किए हुए हफ्ता नहीं गुजरा है और तो मार के पीछे पड़ा है। यानी बाप के मौत की हमदर्दी तो ये बता रहा है, लेकिन जब महीना 10 महीने 6 8 महीने गुजरते हैं फिर इसके बाद बाप के माल को हड़प करने के लिए सबसे आगे ये है, और फिर इतना हिसाब लगाता है कि पाई पाई का हिसाब छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। पहले तो हमदर्दी बता रहा था कि इतनी जल्दी तकसीम, और तकसीम का वक्त आया तो रड़ने भरने के लिए तैयार। शरीयत इस्लाम का हुक्म है जब किसी बड़े आदमी का इंतकाल हो जाए, बीच में उसके वरसा है, इंतकाल हो गया, तजहीज व तदफीन हो गई, नमाज जनाजा पढ़ी, दफन कर दिया, अगर 100 दिन ठीक है, 1-2 दिन ठहर गए, 3rd दिन बैठ गया, उस दिन भी बैठ गए तो बुरा नहीं है, दफन करके आए और बैठ गए तो बुरा नहीं है, बैठ जा। और अगर 2-3 दिन गम के हैं, चलो वही 2-3 दिन न बैठे, 4th दिन तो बैठ ही जाना चाहिए। अब इस बैठने में जितनी देर करेंगे अंदर में दुश्मनी बढ़ती रहेगी, बाहर में मोहब्बत है, जितना जमाना गुजरेगा दुश्मनी बढ़ती चली जाएगी, और जितना कम होगा मामूली इख्तिलाफ होगा, मामला हल हो जाएगा। याद शरीयत की तालीम ये है कि मुर्दे को दफन करने के बाद अगर वाकई तो गम है, आदमी 3 दिन गम करे और इसके बाद 4th दिन बैठ जाए और फौरन बैठ जाए तो आज की बात नहीं। देखो अल्लाह इसका कितना ख्याल रखते थे। पाकिस्तान में एक बुजुर्ग थे हजरत माना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा डॉक्टर अब्दुल हई आरिफी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बहुत जिगरी दोस्त थे मुफ्ती आलम पाकिस्तान हजरत माना मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह, बहुत अच्छे ताल्लुकात थे और दोनों एक दूसरे की मिजाज दूसरी के लिए रियाजत के लिए तशरीफ लाया करते थे। हजरत मुफ्ती साहब बीमार हुए। अच्छा देखो आदमी को जिंदगी में भी कितना एहतियात करना चाहिए। जब मुफ्ती साहब बीमार हुए तो अपने पूरे घर का एक कमरा रखा और इस कमरे में अपना थोड़ा बहुत सामान कव रखा, और इसके बाद जब खाने का वक्त होता था तो घर से खाना लेकर आते थे बच्चे, खाना खाया कहते थे जल्दी बर्तन ले जाओ, और बड़े मुफ्ती ने मुफ्ती आलम थे, कोई किताब की जरूरत पड़ी घर में नहीं है, मदरसे से मंगवाई, मसला देखा फोन का किताब को वापस कर दो। उनके बच्चे कहते हैं कभी कभार ऐसा होता था खाने के बर्तन लाने के बाद ले जाने में कुछ ताखीर होती थी, 5-10 मिनट भी ज्यादा नहीं, किताब का है उसको पहुंचाने में ताखीर होती थी, वारिस में बड़े नाराज होते थे। तो हम सोचते थे अगर 5-10 मिनट दाखिल हो गई तो इसमें क्या मुसीबत आ जाएगी, वालिद साहब क्यों नाराज हो रहे हैं। एक मरतबा हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह अपने बच्चों से फरमान रहे कि देखो ये पूरा मकान है, इस मकान को और मकान की सारी चीज को मैंने तुम्हारी अहलिया को मालिक बना दिया है, दे दिया है, और ये जो एक कमरा है मेरा अपना है, और इसमें जो मेरी चारपाई है और मेरा कलम है और मेरे कागज है और थोड़ी बहुत चीज है ये मेरी, और मैंने वसीयत भी की है कि इस कमरे में ये कमरा और कमरे में
जो सामान है वो भी मेरी मिल्कत है, इसके अलावा मेरी मिल्कत में कोई चीज नहीं। अब अगर तू दूसरे कमरे से खाने के बर्तन लाए और वो बर्तन यही रह गए और मेरे इंतकाल के बाद मेरा वसीयतनामा देखा तो वसीयतनामे में लिखा है कि इस कमरे में जो कुछ है वो मेरा है, हालांकि वो बर्तन मेरा नहीं है। एहतियात, वो बर्तन मेरा नहीं। किताब को मदरसे से लाया, रह गई, देखा कि किताब घर में है तो समझेंगे मेरी, हालांकि वो मेरी नहीं है। इसलिए मैं कहता हूँ कि जो चीज इसके अंदर है वही मेरी है, इसके अलावा किसी चीज का मालिक नहीं हूँ, ताकि बाद में वरसा में मेरी चीज है वही तकसीम हो, दूसरे की चीज तकसीम ना हो जाए। फिर इसके बाद इंतकाल हो गया। जिस दिन इंतकाल हुआ तो हजरत डॉक्टर आली जी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए ताज़ियत के लिए, तसल्ली के लिए। हजरत के बहुत अच्छे ताल्लुकात थे मुफ्ती साहब से, रिश्ता सलमान बहुत था और बढ़ावा भी था, शौक भी था, तो हजरत काम रहे थे। तो हजरत मुफ्ती साहब के बच्चों ने सोचा कि हजरत वारिस साहब का एक माजून है मुवत का, अगर ये खमीरा और ये माजून खिला दिया जाए तो कुछ ताकत हासिल हो सकती है। देखो अल्लाह वालों की नजर देखो। चुनांचे हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह के माजून की वो बिबिया हजरत आरिफी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में पेश की कि हजरत आपको बुढ़ापा है, शौक है, आपका वजन नाम रहा है, जरा इस ताकत का माजून है एक चम्मच ले लीजिए। कौन कह रहे हैं? बड़े बड़े उलमा के बेटे हैं, बड़े बड़े आलिम हैं, मुफ्ती हो कह रहे हैं। हजरत ने वो डिबिया ली और डिबिया लेने के बाद कहा कि जब तक हजरत मुफ्ती साहब जिंदा थे इसके मालिक वो तने तनहा थे, अभी इनका इंतकाल हो गया है, अभी नाश घर में है, लेकिन इंतकाल होने की वजह से उनकी सारी चीज में उनके सारे वरासा का शामिल हो गया है, अब इसमें से मुझे वरासा की इजाजत के बगैर खाना जायज नहीं। हमारे यहाँ क्या होता है? इंतकाल हुआ, इंतकाल के बाद फौरन होता है इतना रुपया मदरसे में दे दो, इतना जमात वालों को खिला दो, इतना मौलाना को बुलाकर तकरीर करा दो, इतना मस्जिद में दे दो, इतना इशारे सवाब गुराबा को खिला दो, तुम्हारे बाप का है, ये तो जो भरे हैं उनका है और उनके इंतकाल के बाद उनके वरथा का है। जहालत की वजह से नेक काम में खर्च कर रहे हैं और गुनहगार हो रहे हैं, जायज नहीं। हाँ, बेटा है जिसका अपना माल है वो अपने माल से जितना इशारे सवाब करे कोई हर्ज की बात नहीं, ये तो बाप की मिल्कत है, बाप की मिल गए हैं और बाप का इंतकाल हो चुका है। अब बाप के इंतकाल के बाद बाप ने बड़ा मकान 50 लाख का छोड़ा है तो उसमें भी, और बाप ने एक दिया सिलाई 50 पैसे की छोड़ी, इसमें भी सारे वरसा का हिस्सा है, तो सारे वरसा सिर्फ शरीक है, लिहाजा इसमें तसर्रुफ करना जायज नहीं। जहालत है, नादानी है, क्या मैं समझे बाल मुतवर को वारिस साहब ने नमाज नहीं पढ़ी फिदिया अदा किया जा रहा है, वसीयत भी नहीं किया फिदिया अदा किया जा रहा है, अब वो माल बाप का नहीं रहा। अगर वसीयत की है तो तिहाई माल में से, और वसीयत नहीं की है तो 1 रुपये में से भी फिदिया देना सही नहीं। मसला ये, तो आदमी को मसाइल से वाकिफियत होनी चाहिए। लिहाजा हजरत ने फौरन कहा ये माजून की डिबिया है लेकिन इसमें सारे वरसा का हक है, लिहाजा इसका इस्तेमाल एक चम्मच भी मेरे लिए जायज नहीं। हजरत के सारे बेटे बड़े आलिम थे और आपस में बैठे वालिदा के साथ और कहा हम सब आतुल वाले हैं, ये वालिद साहब का माजून है, अगर सच की इजाजत हो तो हजरत किराया कराए। सबने बखुशी कहा कि हम सब आतुल वाले हैं, अलीदा भी तैयार है, सब ने कहा कि हमारी तरफ से इजाजत है। जब हजरत को कहा गया कि हजरत सारे वरसा आखिर वालिद हैं और सब बखुशी इजाजत देते हैं, तब जाकर हजरत ने चिमच खाई। क्यों? अब हलाल हुआ, वरना हलाल नहीं होता दूसरे का माल है। लिहाजा बहुत बड़े एहतियात की जरूरत है कि आदमी इतना सारा एहतियात करे कि इस तरह मरने वाले के माल से बगैर तकसीम के बिल्कुल न खाए और बगैर तकसीम के बगैर उलमा को पूछे कोई ऐसा काम न करे जिसको हम सवाब का समझते हो और वो सवाब का नहीं गुनाह का हो। मामला की सफाई से बता रहा था, इंतकाल हो, इंतकाल के बाद तजवीज़ और तदफीन हो, दफन हो, इसके बाद आपस में बैठे और वाकिफ़दार उलमा से पूछे हम
हमारे बाप का इंतकाल हो गया है, इन्होंने हमारे वारसा में हमारी वालिदा है, हम इतने भाई हैं, हमारी इतनी बहनें हैं, तो और हमारे वारिस करके माँ है बाप है या नहीं है ये बताए। इसके मरने वाले की अगर माँ बाप है तो माँ बाप भी उसके माल में वारिस बनेंगे। और फिर पूछे कि इतनी मिल्कत उनकी है, उनका कितना हिस्सा है, वो जो हिस्सा बचा बताए, वो हिस्से के मुताबिक सारी चीज को जल्द अज जल्द तकसीम करे, तब जाकर हर एक को इससे फायदा उठाना सही होगा। यहाँ तो मरने के बाद ये सारे सवाल पर देख की देख चल रही है और किसी को पूछना नहीं जा रहा है, बिल्कुल जायज नहीं है, बिल्कुल हराम है दूसरे के माल में तसर्रुफ करना। जरूरत इस बात की है कि आदमी मामला की इस तरह सफाई रखे, इस सफाई के नतीजे में जो मामला होगा वो अच्छा होगा। हमसे कोई कर्ज दे रहा है या हम किसी को कर्ज दे रहा है, आज के दौर में निक लेना चाहिए। और ये कि भाई फुना आदमी से मैंने इतना कर्ज लिया है इतने दिन के वादे पर, या फुना को इतना कर्ज दिया है इतने वादे पर, मामला किस पर है, चाहे करीबी रिश्तेदार हो, चाहे जिगरी दोस्त हो, कोई भी हो, मामला साफ होना चाहिए। आजकल मुसलमानों का हाल ये है कि कर्ज इसलिए देते हैं ताकि देना ही नहीं, यानी कर्ज जिसने दिया है वो कर्ज देने वाले की चप्पल तो घिस सकती है लेकिन दोबारा कर्ज नहीं आएगा, लेकिन उम्मत का माहौल इतना बिगड़ा हुआ है, इतना बिगड़ा हुआ है कि अगर तुमने कर्ज सूद पर दिया तो तुम्हें बराबर सूद भी मिलेगा और कर्ज भी बहुत कदर मिल जाएगा, और अगर तुमने बिना सूद के कर्ज लिया तो कर्ज भी गया और सूद भी गया, यानी फिर कर्ज वापस आने वाला नहीं, ये मामला इसबार नहीं। किसी आदमी ने हमें 10 रुपए दिए कि भाई हमें फलां चीज की जरूरत है, वो 8 रुपए की आई, 2 रुपए वापस करो। हमारा तो हाल ये है कि लेन देन में इतने चौपड़ में इतने जो एक तो है भूल, कभी आदमी चुप जाता है वो अलग बात है, लेकिन उसमें भी होना चाहिए जब याद आए तो जिनके साथ मामला है उनसे पूछे कि भाई हमारा लेन देन का मामला हो रहा है, हम आपसे कभी पैसे लेते हैं, कभी कोई चीज मंगवा दें, हमारे हिसाब में कुछ देने का बाकी है। अच्छा, लोगों का हाल ये है, अपना लेना तो खूब मालूम है, अगर किसी से 5 रुपए लेने हैं तो याद है, देना याद नहीं, हजारों हजार रुपए हम तो देना याद नहीं, लेकिन लेना हो तो 5 रुपए याद है, नहीं याद तो दोनों है लेकिन उसको जानबूझकर भुलाया है और उसको जानबूझकर याद रखा है, क्यों फिक्र नहीं है। आपने पढ़ा होगा, हदीस में सुना होगा, आदमी किसी का एक दिरहम खा लेता है तो कितनी मकबूल नमाज है उसके बदले में अल्लाह ताला दिलवा देंगे। जरूरत इस बात की है, छोटा मामला हो बड़ा मामला हो, छोटा हो बड़ा हो, आदमी इसकी खूब निगरानी करे, हर चीज को लिख लिया करे। सफाई के मामला में दोनों है, बंदों के हक है, अल्लाह का है, बंदों का हक भी रखे, फलां की चीज मेरे पास कर्ज है मैंने कर्ज लिए, फलां की चीज मैंने इस्तेमाल के लिए लिए, फलां ने मुझे ये चीज इस्तेमाल के लिए दी है ये उसकी है, मैं इसका मालिक नहीं। और साथ साथ ये भी अल्लाह का भी मैं वालिद हुआ हूँ, उसके बाद इतनी नमाजें मेरे दिल में कदा हुई, इतनी अदा की है इतनी अदा करनी बाकी है, ज़कात इतनी अदा की है इतना अदा करना बाकी है, मुझ पर हज फर्ज हो चुका है मैंने अभी हज नहीं किया, ठीक है, ताकि आप बाद में वसीयत करें कि मेरे मरने के बाद अगर मेरे मान के तहाई से गुंजाइश है तो इन नमाजों का फितिया अदा करें, इन रोजों का फितिया अदा करें, हज अदा करवा सकते हो तो दरवा है। इसलिए मसला यही है, मरने वाला अगर वसीयत करेगा तो उसके तिहाई मान से वरसा को फितिया देना जरूरी है, लेकिन अगर वसीयत नहीं की तो एक पैसा भी फितिया देना जरूरी नहीं है। बाप ने तो दुनिया लूट कर कसूर कर औलाद के लिए करोड़ों रुपए जमा कर लिए और इंतजार हुआ बाप के जिम्मे 5 नमाज बाकी है, न वसीयत की है न हिज्र दिया है, 50 करोड़ रुपए तो हड़प किए हैं और बच्चों के लिए बंगला बनाया है, गाड़ियों का इंतजाम किया है और ऐसे इशरत के सामान किए, लेकिन बच्चों को तौफीक नहीं होती कि 5 नमाज जो कदा है उसका फिदिया है।
इसलिए जरूरी ये है कि आपके हालात कमाए, हालात जमा करें और अपना मामला दुनिया में लोगों के साथ साफ कर ले। जिनके हुकूक माली हम पर हैं हम उसको अदा करें, जिनको अदायगी की फौरी जरूर फौरी मुसाद नहीं है इसको लिख कर रखे और बाकायदा एक दो आदमी को गवाह रखे, अपने औलादों को कह कर रखे कि मुझे फुना को इतना देना है, इतना देना है, इतना देना है। आजकल लिखने वाला ये तो बहुत लिखता है कि फुला से इतने देना है, इतने देना है, इतने देना है, लेकिन किसी को 100 रुपए देना हो तो लिखता नहीं। हाँ, अल्लाह के बाद बंदे हैं। देखो जिसको आखिरत की फिक्र होती है उसको ये फिक्र होती है कि मेरे दिल में किसी का माल रह गया है। हमारे वालिद साहब मरहूम को इंतकाल हुए 5 साल गुजर गए। इस रमजान में हमारे एक भाई आए, एक साथी आए हमारा, और आने के बाद मुझे कहने लगे मैंने आपके वालिद साहब के पास 200 रुपए दिए थे, अब मेरी वसात हुई है, मैं अदा करने आया हूं। 5 साल हो गए और 200 रुपए बेचारे को वसात नहीं दी, अब वसात हुई। तो अगर फिक्र है आपके लगता तो आदमी को यह मामला करता है, और अगर फिक्र नहीं है तो नहीं करता। मैं ये कहता हूं हर एक को मामला करना चाहिए, किसी से कर्ज लिया हो, किसी का मीरास बनता हो, भाई की मीरास बाकी हो, बहन की मीरास बाकी हो, फूफी की मीरास बाकी हो, जानिए कि हमारे ऊपर कर्ज है। और इतनी बड़ी कर्ज की नबूसत है, कर्ज की नबूसत इतनी बड़ी है कि कोई आदमी जिहाद करे लेकिन अगर कर्ज बाकी है तो जिहाद उसके लिए मगफिरत का जरिया नहीं बनेगा। ये चीजें जानने की है, ये हुकूक में से है, लिहाजा इस चीज का खास ख्याल रखे, हमारे ऊपर किसी का एक कौड़ी एक रुपया के कर्जा बाकी न रहे, हुकूक माल में से किसी का माल बाकी न रहे। और हमारे अगर किसी के पास लेने हैं, अगर वो बेचारा गरीब है तंदुरुस्त है नमाज चल रहे, अब आपको सवाल होगा कि वो 200 रुपए लेकर आए और तूने ले भी दिए, मुझे इख्तियार नहीं कि मैं उसको माफ करूं, मेरे बाप का कर्जा है, मरहूम का कर्जा है, मुझे कही जाए थी कि रहने दो, अब मैं अमीर हूँ 200 रुपए दे, क्यों मैं अकेला इसका हकदार नहीं हूँ, मेरी वालिदा भी इसमें हिस्सेदार है, मेरे भाई भी हिस्सेदार है, मेरी बहनी भी हिस्सेदार है, मेरे माफ करने से माफ नहीं हो तो मुझ पर आएगा, ये भी मसला है। अपना कर्जा है हजारों लाखों रुपए माफ कर दे, लेकिन जो मुश्तरका है जिसमें वर्षा शरीक है वहां 200 रुपए नहीं 1 रुपया भी लेकर आया तो लेना पड़ेगा। हाँ, या तो आप कहे कि 200 रुपए छोड़ के मैं अदा कर दूंगा तो अलग बात, लेकिन अगर खुद नहीं अदा करता और उसको कहते 200 रुपए माफ कर दिया तो ये माफ करना जायज नहीं है। बहरहाल ये सब बातें हैं, अल्लाह ताला का शान आपस में हुकूक को पहचानने की और हुकूक को अदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। اللهم صل على محمد كل ما ذكره ذاكره وصل على محمد كل ما غفر عن ذكره غافله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إلهي أرحمنا جو باتیں کہی جا رہی ہے جو باتیں سنی جا رہی ہیں